क्या आप जानते हैं भारत में ऐसा रेलवे ट्रैक भी है जिस पर अभी भी अंग्रेजी हुकूमत है? और कहाँ है ये रेलवे ट्रैक, चलिए जानते हैं। भारतीय रेलवे एशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। बात करें अंग्रेजी हुकूमत वाले रेलवे ट्रैक की, तो इस रेलवे ट्रैक का स्वामित्व सरकार के पास नहीं है, बल्कि ब्रिटेन में एक निजी कंपनी के पास है। इस ट्रैक का नाम शकुंतला रेलवे ट्रैक है, जो महाराष्ट्र के अमरावती से मुर्तजापुर तक 190 किलोमीटर तक फैला है। इस ट्रैक पर शकुंतला एक्सप्रेस नाम से सिर्फ एक पैसेंजर ट्रेन चलती है। हालांकि साल 2020 से इस ट्रेन का चलना बंद हो गया। दरअसल अमरावती में कपास की खेती होती थी, तब कपास को मुंबई पोर्ट तक पहुंचाने के लिए अंग्रेजों ने इस ट्रैक को बनवाया था। 1951 में भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। सिर्फ यही रूट भारत सरकार के अधीन नहीं था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत सरकार हर साल इस कंपनी को एक रकम रॉयल्टी के रूप में देती है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।